कई बार गर्भवती महिलाएं जब अपना 1.5 महीने के बाद अल्ट्रासाउंड कराती हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उसमें बच्चे की धड़कन नहीं आती है और ऐसे में महिलाएं इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं कि 1.5 महीने की प्रेगनेंसी हो गई है, अब तक तो बच्चे की धड़कन आ जानी चाहिए, धड़कन आ क्यों नहीं रही है। तो देखिए, इस चीज़ के लिए आपको सबसे पहले परेशान नहीं होना है, क्योंकि कई बार क्या होता है, अगर आपकी प्रेगनेंसी लेट लगती है तो ऐसे में जब आप 1.5 महीने पे अपना अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो कई बार ऐसे में बच्चे की धड़कन नहीं आ पाती है, क्योंकि बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा होता है। लेकिन डॉक्टर आपको हफ्ते या 15 दिन के बाद वापस से अल्ट्रासाउंड कराने की एडवाइस करते हैं। तो जब आप अपना अल्ट्रासाउंड कराती हैं दोबारा से, उसमें आपके बच्चे की धड़कन आ जाती है। लेकिन अगर 15 दिन के बाद भी आपके बच्चे की धड़कन नहीं आती है तो हम इस चीज़ को मान सकते हैं कि बच्चा अंदर ग्रो नहीं कर रहा है, और उसी के अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको जो भी चीज़ एडवाइस करते हैं वो चीज़ें आपको करनी है।